कैरेटर प्लीज आपका बहुत बहुत स्वागत है। आप देख सकते हैं गाइस, ये हमारे गैरेज के कुत्ते हैं जो इसे हम सुबह दुकान खोलने से पहले सबसे पहले हम इसे खाना खिलाते हैं गाइस। तो आपसे भी यही निवेदन करते हैं गाइस, आप भी इन्हें खाना खिलाओ और काफ़ी गाइस इनको काफ़ी हेल्प करो। ये बेचारे कुछ बोल सकते नहीं है, इसलिए गाइस सुबह दुकान खोलने से पहले आप इन्हें खाना खिलाएं, फिर आपके धंधे में खुद बरकत हो जाएगा जी। हमारा दुकान खोलने से पहले सबसे पहला यही काम होता है कि हम इनको खाना खिलाएं। हम रोज़ का इन्हें खाना खिलाते हैं, सब करते हैं गाइस। बाकी यूट्यूब इसमें आपका बहुत बहुत स्वागत। अगर हमारा वीडियो पसंद आया तो लाइक करके शेयर ज़रूर कर देना और दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलना गाइस। थैंक